हेलो गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ केयर में। तो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो गाइस, मैं आज आपको खांसी और गला खराब हो तो या आयुर्वेदिक नुस्खे अपनाएं उसके बारे में बताऊंगा। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। कोविड-19 महामारी ऐसे समय में हुई है जब मौसम बदल रहा है, इसलिए मौसमी बीमारियां जैसे खांसी, गला खराब जैसी दिक्कतें भी इस समय अपने सिर उठा सकती है। इन समस्याओं को दूर करने के लिए आप प्राकृतिक नुस्खे अपना सकते हैं, लेकिन आपको बता दें कि यह लक्षण कोविड-19 के भी हो सकते हैं। ऐसे में अगर आपकी खांसी या गला खराब होने की दिक्कत 3 दिन से ज़्यादा रहे तो तुरंत अपने डॉक्टर को या आपातकालीन स्वास्थ्य सेवा से संपर्क करना चाहिए। अगर आपको बुखार, सांस लेने में दिक्कत, बदन दर्द या दूसरे लक्षण भी हो तो बिना देर किए डॉक्टर से संपर्क करें। खांसी या गला खराब की समस्या जिसका कोविड-19 से कोई लेना देना नहीं है, उसे दूर करने के लिए आप निम्नलिखित आयुर्वेदिक नुस्खे का इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 1, पानी में पुदीने की पत्तियां या अजवाइन डालकर पानी को उबालें और उसमें स्टीम लें। स्टीम लेने की इस प्रक्रिया को आप रोजाना दिन में एक बार जरूर अपनाएं, जिससे आपको खांसी और गले दर्द में बहुत आराम मिलेगा। नंबर 2, एक कटोरी में लौंग का पाउडर और शहद को मिक्स करें। खांसी या गले में खुजली हो तो इस मिश्रण को दिन में 2 से 3 बार जोड़ लें, जिससे आपका गला दर्द और खांसी ठीक हो सकती है। तो गाइस, प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें और वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।